साउंड इफेक्ट बहुत ज्यादा मैटर करता है आपके वीडियो को बोरिंग से इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। और कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसपे मैंने आपको 30+ कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट दिया था। तो उस वीडियो में बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि हम फनी कॉमेडी वाला वीडियो बनाते हैं तो हमें फनी वाला साउंड इफेक्ट चाहिए। इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको 30+ कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जिसका यूज बड़े बड़े यूट्यूबर करते हैं अपने वीडियोस में। तो चलिए कुछ फनी साउंड इफेक्ट को हम यहाँ पे आपको प्ले करके सुना देते हैं। इसके बाद हम जानेंगे कि इसको डाउनलोड कैसे करना है। Bruh. तो ऐसी 30+ कॉपीराइट फ्री फनी साउंड इफेक्ट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन करके रखा है। आपको क्या करना है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स आपको ओपन करना है। वहां पे आपको लिंक मिल जाएगा, आपको लिंक के ऊपर टैप करना है, फिर यहाँ पे आप रिडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पे आपको बहुत सारा मिल जाएगा, मतलब 30+ यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप एक एक करके प्ले करके सुन भी सकते हो और उन्हें डाउनलोड भी कर सकते हो। मेरी मानो तो यार आप सब के सब डाउनलोड कर लो। अगर आप कॉपीराइट फ्री मतलब की साउंड इफेक्ट चाहते हो फनी वाला और आप फनी वीडियोस बनाते हो तो सब डाउनलोड कर लो, सभी के सभी आपके बहुत ज्यादा काम आएंगे। और हाँ, जो साउंड इफेक्ट मैं अपने वीडियो में यूज करता हूँ अगर वो आपको चाहिए तो आप इस वाले वीडियो को जाके देख सकते हो। तो यार मैं आपसे मिलता हूँ उसी वीडियो में।